अब बेचारी चिड़िया गिर गई है। आजा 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 आजा, फिर बैठ जा बैठ जा बैठ जा। ये यार चलो, तुमको ये नहीं अच्छा लगता है, तुमको ये अच्छा लगता है, फिर से चलो एक बार और बैठ जाओ, इस बार नहीं गिरना है। हाँ तुम्हारी ये चीज़ अच्छी नहीं लगती है। देखिए छोटी सी क्यूटी। चलो छोड़ो छोड़ो छोड़ो, नहीं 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 बाबू, तुम गिर जाओगी तो अभी थोड़ी बड़ी हो जाओ यार। सुबह तो बैठ जा रही थी आराम से मजे से। यार गाइस ये देखिए, एक गुलगुल है घर, इसके हेल्प के लिए 500 रुपीज़ चाहिए गाइस, प्लीज़ दे दीजिएगा। एंड चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए एंड बेल आइकन दबाइए।